21 इंच का शार्प कट भी आया है, इसका देख सकते हैं। इसको मैंने पिक्चर दे दिया, साउंड भी दे दिया, इसको ये पिक्चर भी आ चुका है। ये देख सकते हैं, इधर पिक्चर इसका आ रहा है लेकिन साउंड ऑफ है। इधर स्पीकर का लाइन भी लगा हुआ है और इसका आउटपुट सुन सकते हो आप। ये आउटपुट भी ओके है, ये इसका प्रॉब्लम, लेकिन साउंड नहीं आ रहा है। AV1 पे भी नहीं आ रहा है, AV2 पे भी नहीं आ रहा है। तो इसके लिए क्या करें? इसका मैंने सॉल्यूशन देख लिया, सभी वोल्टेज ओके है। इधर आउटपुट का वोल्टेज, इधर इनपुट होता है ये वाला, इधर भी ओके है, इधर भी वोल्टेज है, इधर भी वोल्टेज है 484 नंबर पे, इधर भी वोल्टेज है। तो इसका मैं सॉल्यूशन इधर आपको ये खोलने की ज़रूरत नहीं है, एक रिमोट पे हो जाएगा। इसको पहले मेनू दबाइए, उसके बाद साइड पे जाइए, साइड पे आके AVL लिखा हुआ है, इधर आना है। इसको टॉल हैंड वॉश, इसकी अनछुई बूंद आम साबुन से 10 गुना बेहतर प्रोटेक्शन। नए क्लोजअप में है सिंक फ्रेश टेक्नोलॉजी जो कीटाणुओं से लड़े और दे 18 घंटों तक ताजा सांसें।